घर में फ्रिज के ऊपर 3 चीजें भूल कर भी न रखें। हो सकता है भारी नुकसान। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा खुशहाली और तरक्की बनी रहे तो फ्रिज के साथ ये 3 गलतियां कभी न करें। आइए जानते हैं कौन सी 3 चीजें फ्रिज के ऊपर नहीं रखनी चाहिए। लेकिन जानने से पहले, हे मां लक्ष्मी, जो कोई भी कमेंट में जय मां लक्ष्मी लिखकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, उसकी हर मनोकामना पूरी करना। चलो जानते हैं। नंबर 1, फ्रिज के ऊपर दवा नहीं रखनी चाहिए। ऐसा करने से दवा का असर खत्म हो जाता है। विज्ञान भी इस बात को मानता है। नंबर 2, घर में शांति और सद्भाव बनाए रखने के लिए फ्रिज को हमेशा पश्चिम दिशा की ओर रखें। नंबर 3, वास्तु के मुताबिक फ्रिज के ऊपर धन और सोना नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से कारोबार में नुकसान हो सकता है।